Good afternoon. I hope you had fun in the Infinite Zest. The next session is The Writer as a Performer and Public Figure, Young Writers in Indian Language, a Sahitya Academy presentation. The panelists are Vinod Ghoshal, Gayatri Bala Pahla, Nisar Azam, and Yatindra Mishra. The session will be moderated by Rakshinda Jalil. Vinod Ghoshal writes short stories, novels, feature and film criticisms. Many of his stories have been adopted into stage drama and or broadcasted as radio plays. He got the Sahitya Academy Yuva Puraskar for his first collection of short stories, Dhanawala Manush, and the Pashchim Bangla Academy Award. Odia poet, fiction writer, journalist and literary magazine editor, Gayatri Bala Pahla has published 7 collections of poems and has had her poems translated into Hindi, named Dhoop Ko Rang. She is a Central Sahitya Academy First Yuva Puraskar winner, Odia. She has also won State Youth Award for Poetry, Rajiv Gandhi Sadbhavna Award, and Utkal Sahitya Samaj Yuva Kavi Samman. Nisar Azam is a Kashmiri writer, poet, and translator, writing poetry in Kashmiri, Urdu, and Hindi. He joined a prominent literary organization, Rafiabad Adabi Markaz, as its youngest ever member at the age of 13, and published his first poetic collection, Patti Lezi Zoon Daraz, Then the Moon's Eyes Froze, in 2009. He is the youngest Kashmiri poet to ever receive the Yuva Sahitya Academy Award. Poet, editor, music and cinema aficionado, Yatindra Mishra has 4 collections of Hindi poetry to his credit. He has also written about Thumri singer Girija Devi, Dansu's Sonal Mansingh, and Shehnai Maestro Bismillah Khan. He has also translated the 12th century Lingayat mystic poet Aka Mahadevi's poem titled Bhairavi. He has published a book that deals with cinema's music journey titled Hum Safar, recipient of many awards for his literary contribution, including Raza Award, Bharat Bhushan Agrawal Smriti Puraskar, Bhartiya Bhasha Parishad Yuva Puraskar, and Parampara Rituraj Samman. He lives in Ayodhya. Writer, critic, and literary historian Dr. Rakshinda Jalil has published over 15 books like Invisible City, Liking Progress, Release and Other Stories, Loving Change, a Living History of Progressive Writers Movement in Urdu, a biography of Urdu feminist writer Dr. Rashid Jahan, A Rebel and Her Cause, a translation of 15 short stories by Intizar Hussain, The Death of Scheherazade. She runs an organization called Hindustani Awaz, devoted to the popularization of Hindi Urdu literature and culture. Over to the speakers. I want to start this session in a somewhat unorthodox way. This is our third day at the festival, and increasingly I am beginning to feel that there was a time when writers were supposed to be just writers, but now they are supposed to be writers and performers. And those of us who are able to be as good performers as we are writers are able to get bigger audiences, and those of us who are not very good performers are possibly not able to get good audiences. Now, the size of an audience, I don't think is very important. I personally don't think is important. I would be happy if the 15 people here listen to us attentively and go back with something after this session. So I'm going to actually start this discussion by putting a question before these 4 young people who are young writers, who are starting their careers. They have been acknowledged, they have been given state awards. So it's not as though they are unknown in their own bhashas, they are very well acknowledged writers. But I want to put a question before them and ask them what they feel like about being performers. And before you answer, I want to narrate a small incident to them and to this audience. Many years ago, I was interviewing Intizar Hussain, the well-known Urdu writer from Pakistan, for the Hindu newspaper. And I was asking him this, that, the other, and he was increasingly getting a little restless. And then he said this in Hindustani, humse achhe to ghalib the,
लिख के अपना चले गए और उनसे किसी ने नहीं पूछा. सो दैट स्टेड इन माई माइंड. देर वॉज अ टाइम नॉट वेरी लॉन्ग अगो वेन राइटर्स वर सपोज टू बी राइटर्स. दे वर नॉट रिक्वायर्ड टू बी परफॉर्मर्स. ईच वन ऑफ अस इन डिफरेंट डिग्रीज इन डिफरेंट वेज इज एक्सपेक्टेड टू बी अ परफॉर्मर. सो आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद यू. I want to break this gender thing. It's not necessary to start with a woman. I'm going to start with you and ask you, what are your feelings about the requirement of the writer's world to be a performer? Thanks, Akshanda ji. आपने ही अब उस बात की जो शुरुआत की है उसी में इस बात के सारे सूत्र भी दे दिए कि जब इंतजार हुसैन ने आपसे कहा कि गालिब लिखते थे और गालिब लिख के चले गए, इतना काफ़ी था. मुझे लगता है कि हिंदी में भी और बाकी और भाषाओं में भी यही काम हुआ. जिस समय ताराशंकर बंदोपाध्याय लिखते थे, शरदचंद लिखते थे, हमारे यहाँ हिंदी में निराला और प्रेमचंद हुए लिखते रहे, इवन मुक्तिबोध और अज्ञेय, तो कभी किसी को इस बात की ज़रूरत नहीं थी कि उनको लिखने के अलावा भी कोई काम करना है. हिंदी में या दूसरी भाषाओं में लिखने का काम हमेशा दूसरे मीडियम में होता रहा, जिसे हम सिनेमा या रेडियो या म्यूज़िक या फील्ड कह सकते हैं. कि जब साहिर लुधियानवी एक नज़्म लिखते थे या कैफी आज़मी लिखते थे तो उनके सामने ये रहता था कि उनको जाकर के सदारत करनी होती थी और रातों रात चलने वाले मुशायरा और जलसों में बैठ के अपनी नज़्म पढ़नी होती थी. कई बार तरन्नुम में पढ़ते थे तो कई बार उसी तरह से उनका पाठ होता था. लेकिन जो लोग जिनका अच्छा तरन्नुम नहीं भी होता था वो भी एक अच्छे तरीके से सुना जाता था. और क्योंकि वो एक इम्पॉर्टेंट एक तरीका था कि हम साहित्य को इस तरह से देखते हैं. लेकिन हम जिस समाज में जी रहे हैं वो सिर्फ साहित्यकार बन के जीने का समाज नहीं है. साहित्यकार ये हमेशा से एक डिबेट का मामला रहा कि हमारे यहाँ हिंदी में एक शब्द कहते हैं मसीजीवी, कि जो अपने ओन राइटिंग पे जिंदा आदमी हो. वो अब कोई नहीं रहा, क्योंकि कोई ना कोई नौकरियाँ, कोई ना कोई व्यवसाय, कोई ना कोई धंधा सबको करना ही पड़ता है अपनी जीविका के लिए. तो इस समय जो प्रेजेंट सिनेरियो है उसमें कोई 2-4% हर जगह बड़े लेखक होते हैं या उनके बेस्ट सेलर्स होते हैं और उनको पैसे मिलते हैं. ज़्यादातर लोगों को दूसरे कामों में भी जुड़ना पड़ता है. आज का जो समय है और जिस हर जमाने में साहित्य को, कलाओं को परखने की तमीज़ बदली है. पिछले 10 सालों में मेरे देखते देखते मैं पिछले 10-15 सालों की ही उपज हूँ कि मैं जब राइटिंग के परिदृश्य पर आया उसके 4-5 साल बाद ही साहित्यिक समारोहों का दौर शुरू हो गया. लिटरेचर फेस्टिवल शुरू हो गए, जयपुर में शुरू हुआ, फिर साउथ में होने लगा, अभी बेंगलोर में 3 साल से हो रहा है. तो आप वहाँ बुलाए जाने लगे. जो लेखक नहीं बुलाया जाता या जो लेखक बहुत अच्छा है लेकिन उस पर ऑर्गेनाइज़र की निगाह नहीं जाती, वो कहीं ना कहीं से कॉम्प्लेक्स होता है या उसको लगता है कि मुझे क्यों नहीं बुला रहे हैं. मुझे खुद जब जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का न्योता पहली बार मिला आज से 7 साल पहले, तो मुझे लगा कि अरे ये तो बड़ी घटना घट गई मेरे जीवन में. मतलब मेरी किताब छपने से ज़्यादा बड़ी बात मुझे ये लगी कि मुझे जयपुर ने बुलाया एक बड़े ऑडियंस के सामने बात करने के लिए, अपनी बात रखने के लिए. तो वहाँ फिर ये ज़रूरी हो जाता है कि एक परफॉर्मर के बतर्ज या एक ओरेटर के बतर्ज आप बात करें. कई बार आप जाते हैं बड़ी उम्मीदों के साथ किसी बड़े लेखक को अपने दिमाग में बिठा के या बड़े फिल्म पर्सनालिटी को अपने दिमाग में बिठा के कि इसको सुनेंगे इस पंडाल में या इस फेस्टिवल में, और आप बहुत निराश होकर लौटते हैं. आपको लगता है कि इसने कुछ काम की बात नहीं की, ये तो ऑन स्क्रीन ही अच्छा लगता था या किताब में ही अच्छा था. और कई बार आप लेसर नोन लोगों को सुनते हैं और आप उनसे मेसमराइज होते हैं. उनको लगता है कि अरे इज़ ए ग्रेट परफॉर्मर, शी इज़ ए ग्रेट परफॉर्मर, और उनकी परफॉर्मेंस देख करके आपको अच्छा लगता है. मुझे लगता है कि साहित्य को ये थोड़ी सी खाई पाटनी पड़ेगी. और अगर यहाँ भी दो तरीके हैं, एक तो ये है कि आप लेखक के तौर पर लिखते रहें, जीते रहें, पढ़ते रहें और आपकी चीज़ें पब्लिश होती रहें. ज़रूरी नहीं है ना दिखाई दें ना सुनाई दें. ज़रूरी नहीं कि आप हर फेस्टिवल में बुलाए जाएं या हर फेस्टिवल में आप जाएं. होता है ऐसा, हुआ है ऐसा, कई बार होता है. एक ऐसे लिखने वाले हैं जिनको अवार्ड्स भी मिले हैं जी जी, और जो ना देखे जाते हैं ना सुनाई देते हैं, सिर्फ पढ़े जाते हैं. और कई बार ऐसा होता है कि आपको बुलाया जाता है, मुझे बुलाया जाता है, मुझे कई बार नहीं भी बुलाया जाता है. बुलाए जाने पे मेरे बहुत सारे मित्रों ने ये पूछा कि अरे तुम्हें कैसे बुलाते हैं, हमें भी तरीका बताओ. हमने कहा हमें कोई तरीका नहीं मालूम. जब तक मैं नहीं बुलाया गया था मुझे भी यही लगता था कि ये कोई तरीका होता होगा बुलाने का. लेकिन जब पहली बार मुझे बुलाया गया तो मुझे पेंगुइन का जो हिंदी इनप्रिंट है यात्रा बुक्स, उसने मेरी एक किताब बिस्मिल्ला खान साहब पर छापी और उन्होंने कहा हम आपको जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के लिए प्रमोट कर रहे हैं, तो आपको एक इन्विटेशन आएगा ईमेल पे, तो आप उसका हाँ कर दीजिएगा. मैंने कहा ठीक है हम कर देंगे. फिर नमिता जी का लेटर आया कि आपको आना है और आपको तो उस दिन मुझे लगा कि नहीं, आपके काम पे कहीं एक बारीक नज़र भी रखी जाती है. मुझे नहीं लगता कि विनोद जी, गायत्री जी और आप
आए हैं यहाँ तो आपने कहीं से कुछ पता किया होगा या कहीं कोई अप्लाई किया होगा, कोई एप्लीकेशन डाला होगा, क्योंकि सब बहुत छोटे छोटे लोकल, बहुत छोटी जगहों से आए हुए हम लोग हैं। तो लिटरेचर फेस्टिवल या किसी जाकर के किसी बड़े जगह पे कविता पाठ करना, आजकल बहुत तरीके से क्रॉसवर्ड अपना बुक रीडिंग कर रहा है, तो NSD में कविता पाठ हो रहा है, तो कहीं कुछ प्रेजेंटेशन हो रहा है, अभी लिटरेचर थोड़ा सा ग्लैमराइज भी हुआ है। तो इस ग्लैमर के क्वेश्चन के साथ कोप करने में मुझे लगता है कि परफॉर्मर की भूमिका दिखती है, जो कि एक बाजार का दबाव है। एक लेखक के बतौर मैं इस बात में बिलीव नहीं करता कि एक लेखक को परफॉर्मर होना चाहिए। गायत्री जी, आपसे पूछना चाहूँगी इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, पहले तो ये कि अपने व्यूज़ बताइए इस परफॉर्मेंस की रिक्वायरमेंट के बारे में, और मिली जुली बात ये कि लैंग्वेज ऑफ कम्युनिकेशन कितनी इम्पॉर्टेंट है। आप उड़िया में लिखती हैं, आपको अंग्रेज़ी आती है या नहीं आती है, हिंदी आती है या नहीं आती है, ये आपके लिए दुश्वारी भी पैदा कर सकती है, और कहीं क्या आपको लगता है आपको लिमिट करती है ये बात? देखिए, एक्चुअली लैंग्वेज का भी बहुत, मैंने लैंग्वेज का भी एक इम्पोर्टेंस रोल रहता है। मैं उड़िया में लिखती हूँ और उड़िया में बहुत अच्छा मेरा, मैंने ये मेरा मदर टंग है और मैं इसमें इससे ज़्यादा अच्छी तरह परफॉर्म कर सकती हूँ। लेकिन जब हिंदी या अंग्रेज़ी की बात आती है तो हमको लगता है कि हम जिस तरह से उड़िया में कर सकते हैं, जिस तरह से उड़िया में हम ऑडियंस को बोल सकते हैं, उसी तरह अंग्रेजी से, आसानी से और उसी आसानी से हम हमारा फीलिंग्स शेयर नहीं कर सकते, क्योंकि हम ज़्यादा टाइम वो उड़िया के साथ इन्वॉल्व रहे हैं, उड़िया लिखते हैं, पढ़ते हैं। तो इसी हिसाब से एज ए परफॉर्मर ये लैंग्वेज राइटर को, रीजनल राइटर को एक प्रॉब्लम में डालता है कि कम्युनिकेशन एक बहुत बड़ा बैरियर बन जाता है। लेकिन हम सोचते हैं कि राइटर एंड परफॉर्मर दोनों डिफरेंट थिंग है। राइटर मैंने वो हु राइट्स एंड परफॉर्मर हु परफॉर्म्स, एंड राइटर परफॉर्मर ये आज के ज़माने में ज़रूरी है, जबकि एक कुछ 30-40-50 साल बाद राइटर का वो बुक्स रहेगा, लेकिन उसका वो कैसे परफॉर्मर था ये से उसको कोई याद नहीं रखेंगे। लेकिन फॉर द प्रेजेंट टाइम, अभी के लिए, तो जहाँ हमारा ये जो ग्लोबलाइजेशन का एज है, जो मार्केट जो है अभी चल रहा है, तो अभी राइटर को एज ए परफॉर्मर रोल निभाना है और उसको उसी तरह से ये करना है। लेकिन वो जतिंद्र जी बोल रहे थे कि वो जो लिटरेचर फेस्टिवल सब वगैरह होता है, वो सब जो रीजनल राइटर को उस स्टेज से पहुँचना बहुत मुश्किल है। लेकिन हम सोचते हैं कि अगर उसके राइटिंग के साथ अभी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उसका कुछ आवर तो कहीं ना कहीं उसके राइटिंग के साथ उसका वो जो मुझे जो लगता है उसका आवर्स वगैरह, अगर वो कुछ अच्छा आवर्स वगैरह कुछ उसको मिला हो या किसी उसका पब्लिशर कुछ अच्छा बड़े पब्लिशिंग हाउस से उसका पब्लिश हो तो उसके थोड़ा आसानी होता है और मैंने पहुँचना। लेकिन मैं हमेशा सोचती हूँ कि एक राइटर को सिर्फ उसका मैंने राइटिंग मैंने लिखना ही चाहिए और वही ये उसको ज़्यादा देर तक उसको याद रखें। विनोद जी, आपसे सुबह बात हो रही थी नाश्ते के वक्त, हम यही बात कर रहे थे कि अगर जो शख्स अच्छा परफॉर्मर नहीं है लेकिन अच्छा राइटर है, उसके लिए आज के दौर में क्या गुंजाइश है, क्या जगह है? इस बारे में मैं ज्योतिंद्र जी और गायत्री जी से सहमत हूँ कि राइटर को एक अच्छा परफॉर्मर होने का ऐसा ज़रूरी नहीं कि उसको अच्छा परफॉर्मर बनना पड़े। लेकिन आज का जो सब्जेक्ट है कि राइटर एज ए परफॉर्मर, हमको ख्याल यही है कि ए राइटर इज़ ए परफॉर्मर। कैसे? जैसे उस्ताद जाकिर हुसैन साहब एक परफॉर्मर है, उसका परफॉर्मर का मीडियम है तबला। जैसे विलायत खां साहब का परफॉर्मेंस का मीडियम था सितार, वैसे एक राइटर का परफॉर्मेंस का मीडियम है उसका कागज़ और उसका कलम। तो हर राइटर एक परफॉर्मर ही है। अभी बात रहा स्टेज और स्क्रीन का, और बात रहा बैक ऑफिस का, एक राइटर इज़ ए परफॉर्मर ऑफ बैक ऑफिस।
आई थिंक शायद आप कम्युनिकेशन की बात भी कर रहे हैं कि कम्युनिकेशन का एक हिस्सा परफॉर्मेंस भी है. एक हिस्सा तो रिटन वर्ड है, आपने लिख दिया, किसी ने छाप दिया, वो किताब की शक्ल में आ गया या रिसाले में आपने पढ़ लिया, लेकिन कम्युनिकेशन जो जो मतलब सामना सामने जो कम्युनिकेशन का बात है वो राइटर का काम नहीं है. नहीं है वो जरूरी नहीं कि उसको परफॉर्मर ऐसी तरह से बनना पड़े कि स्टेज में और स्क्रीन में आके बार बार आके बोले कि हमको पढ़ो, हमको देखो, हम कैसा परफॉर्म करता है. उसका परफॉर्मेंस का मीडियम ही अलग है. निसार साहब, आप इस बारे में क्या क्या व्यूज रखते हैं? मेरे ख्याल से जब हम देखते हैं कि अपने जो हमारे सीनियर्स हुए हैं या क्लासिकल पोइट्स हुए हैं, उनको कभी परफॉर्मेंस की वो ज़रूरत ही नहीं पड़ी. एक्चुअली मतलब हम जब देखते हैं, इन कश्मीरी की बात करूँगा तो जब हम देखते हैं हमारे लल दैद, नंद ऋषि, हम यहाँ कबीर देखते हैं, तो इन्होंने कहीं भी परफॉर्मेंस. आप तो निसार साहब उस ज़माने की बात कर रहे हैं जब उनकी लिखी, नंद ऋषि या और लोगों की लिखी हुई चीज़ें और लोग परफॉर्म करते थे. मतलब वो कोई या तो ट्रैवलिंग म्यूजिशियंस होते थे या कोई होते थे, लेकिन जो लिखित चीज़ है ओरल ट्रेडिशन से हट के अगर बात की जाए, जो आप अगर कवि हैं या आप लिखने वाले हैं, तो आपने जो चीज़ लिखी उसको क्या आपको खुद को परफॉर्म करने की ज़रूरत है? नहीं नहीं, मैं इससे सहमत नहीं हूँ. ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है. बस ये है कि उसकी परफॉर्मेंस फिर दिखती है जब उसकी बुक आती है तो ऑडियंस जो होते हैं तो वो खुद देख लेते हैं. अच्छा, हमारे इस आज के टॉपिक से जो हमें दिया गया है जिस पे हम बात करेंगे, उसका एक हिस्सा द राइटर एज अ पब्लिक फिगर भी है. यानी राइटर कम्युनिकेशन की अभी बात हुई, राइटर अपने लिए लिखता है लेकिन राइटर दूसरे के लिए भी लिखता है, और राइटर कुछ हद तक एक पब्लिक फिगर भी होता है. माना जाता है कि साहित्य जो है वो समाज का आईना है और उस आईने में समाज का अक्स नज़र आता है. तो राइटर का एक पब्लिक रोल भी है. राइटर एक अपने लिए लिखता है, अपनी खुशी के लिए लिखता है, अपने गम के बारे में लिखता है, लेकिन कहीं वो खुशी वो गम समाज की खुशी और गम से भी जाके जुड़ते हैं. निसार साहब, आप बताइए, आपको कहीं एक अपना पब्लिक रोल नज़र आता है? बिल्कुल, बेशक. और इसके एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप हमें कुछ अपना सुनाएं, इट विल हेल्प अस ऑल अंडरस्टैंड. बिल्कुल, मैं चंद नज़में सुनाऊंगा कश्मीरी में पहले, फिर एक नज़म का. लेकिन पहले ये बताइए कि सवाल. जी जी, इस सवाल के बारे में ये है कि जो पब्लिक फिगर एज पोइट एज अ पब्लिक फिगर और राइटर एज अ पब्लिक फिगर, तो इसमें यह है कि इसका बहुत ही अहम रोल है. ये आईना होता है समाज का, इस समाज के सभी जो कुछ इसको देखता है उसको बिल्कुल अच्छे बुरे पहलू आगे लाकर समाज में जो भी योगदान है वो सिर्फ अपने लिए लिख रहे हैं. एक मॉडर्निस्ट स्कूल, हम जरा हट रहे हैं, माफ कीजिएगा ऑडियंस, आपसे इजाजत लेते हुए बात कहना चाहूंगी, एक मॉडर्निस्ट स्कूल है राइटिंग का, वो हर भाषा में है, हिंदी, उर्दू, बांग्ला, सब भाषा में है. इट्स अ मॉडर्निस्ट काइंड ऑफ राइटिंग विच इज सेइंग दैट द राइटर इज राइटिंग फॉर हिमसेल्फ एंड कम्युनिकेशन इज नॉट इम्पॉर्टेंट. इट्स अ स्मॉल स्कूल बट नेवरदलेस इट्स अ स्कूल ऑफ थॉट. तो वो भी एक ऐसी भी राइटिंग हो रही है जहाँ लोग कहते हैं कि हमें अपने दुख से मतलब है, हम अपने एलियनेशन, अपने एंग्स्ट के बारे में लिखना चाहते हैं. इस पे कुछ बोलना चाहूँगा. हाँ बताइए. आपने बहुत सुंदर बात उठाई. ये एक क्लीशेड हो सकती है बात, लेकिन ये बहुत ही मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है. जब मैं लिखता हूँ, मतलब कविता और कहानी और उपन्यास के लिए, तो आदमी ये कह सकता है कि हमें कोई थॉट आया दिमाग में, या कोई किसी चीज़ ने हमें प्रभावित किया, या हम किसी दुख में थे, या किसी ने इंस्पायर किया, वो एक बिल्कुल अलहदा बात है. लेकिन जब मैं लिखता हूँ, खास करके जब मैं म्यूज़िक पे लिखता हूँ, जब मैं किसी पर्सनालिटी पे लिखता हूँ, तो मैं किसी के आगे कुछ भी प्रूव करने के लिए नहीं लिखता. ना मैं किसी फोकस्ड ऑडियंस को देख करके लिखता हूँ कि अगर मैं बिस्मिल्ला खान साहब पे काम कर रहा हूँ तो संगीत सुनने वाले इसको किस तरह से देखेंगे. कहीं दिमाग में अगर वो बात हो भी तो वो हावी नहीं होती, वो लगता है ठीक है, वो आगे आएगी तो आप पढ़ेंगे. खुद की खुशी के लिए या खुद के जीने मरने के लिए मैं उसको लिखता हूँ, और अगर मुझे खुद उसमें इंटरेस्ट आता है और मुझे लगता है कि नहीं, बात तो पूरी हो गई या इसका मज़ा मैंने ले लिया, तो फिर ठीक है, वो पब्लिक कम्युनिकेट हो रही है तो वेल एक्विंटेड बात है, और अगर नहीं कम्युनिकेट हो रही है तो मेरा सिरदर्द नहीं है. मैं उसको बाजार से तौल के नहीं देखता कि मुझे एक पॉपुलर जॉनर में इसलिए काम करना है
कि इसकी 5000 कॉपियाँ बिक जाएं और मुझे कुछ पैसे मिल जाएं। मुझे मालूम है कि मैं जब बिस्मिल्लाह खां पे लिखूंगा या गिरजा देवी पे लिखूंगा या ठुमरी पे लिखूंगा, वो लिखते समय ठुमरी को डिपिक्ट करते समय मुझे ठुमरी सुनने का मज़ा आ रहा है कि नहीं, मेरे लिए इतना काफ़ी है। मैं असल में इसको एक एब्स्ट्रैक्ट तरीके से समझने की कोशिश कर रही थी और आपसे भी शेयर करना चाह रही थी कि एब्स्ट्रैक्ट जो आइडियाज़ हैं, जो हम सिर्फ महसूस करते हैं और हम शायरी में या फिक्शन में या फिलोसॉफिकल बात हम अपने लिए, अपने ख़ुद के समझने के लिए लिख रहे हैं, तो वो भी क्या पब्लिक रोल में आता है कि नहीं आता है? मैं आप लोगों से ये भी पूछना चाह रही हूँ। मैं सोचती हूँ कि और पास कीजिए, हम पहले तो अपने लिए लिखते हैं। नहीं, ठीक है, हम पहले तो अपने लिए लिखते हैं, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं पब्लिक रोल भी जुड़ा हुआ है। कुछ पब्लिक हैपनिंग्स, मैंने कुछ मिसहैपनिंग्स हुआ सोसाइटी में, या कुछ ऐसे कुछ घटना घटी जो हमको बहुत व्यथित और विचलित और मैंने ऐसे अस्थिर कर दिया, तो हम भी कहीं ना कहीं एक स्पॉन्टेनियस आउटपुट हमको हमारा आ जाता है और हम उसको हमारा टॉपिक बना लेते हैं। तो उस टाइम हम सिर्फ अपने लिए नहीं लिखते हैं, उसमें कहीं ना कहीं वो हम पब्लिक के लिए, सोसाइटी के लिए लिखते हैं। तो हम सोचते हैं, मेरे ख्याल से आप एक बहुत अच्छी बात कह रही हैं, आप जो मैं समझ रही हूँ आपकी बात, आप शायद ये भी कह रही हैं द पर्सनल इज़ द पॉलिटिकल। अक्सर ये होता है कि जो चीज़ आप पे बीती है वो सिर्फ आप पे बीती नहीं है बल्कि वो एक बहुत बड़े समाज का भी हिस्सा है। राइटर कैन चेंज द सोसाइटी ओवरनाइट, बट ही कैन मेक ए स्पार्क एंड ही ऑलवेज ही थिंक्स दैट ही विल बी ए पार्ट ऑफ, ही इज द ए पार्ट ऑफ सोसाइटी। विनोद, आपका क्या कहना है? मेरा कहना यही है कि राइटर एज ए पब्लिक फिगर एक्चुअली दो हिस्सा है। कुछ आदमी राइटर से पब्लिक फिगर बनता है और कुछ आदमी पब्लिक फिगर से राइटर बनता है। मैं बंगाली हूँ तो रविंद्रनाथ टैगोर का बात मैंने पहले बोलना चाहिए, उन्होंने कवि से पब्लिक फिगर बना। उनका जब 16 साल उम्र था, उन्होंने ब्रजबुली से, ब्रजबुली जो भाषा उसमें भानु सिंहर पदावली ये रचना किया था, तो उन्होंने सोचा कि उन्होंने ऐसे एक रचना कर लिया कि 16 साल का उम्र का कोई लड़का नहीं कर सकेगा, इसलिए उसको एक छद्मनाम लेना पड़ा, भानु सिंह। क्यों लेना पड़ा? क्योंकि वो पब्लिक फिगर नहीं थे, उसको धीरे धीरे इतना उम्र लगा पब्लिक फिगर हो जाने के लिए। दूसरा बात यह है, आप सत्यजीत राय का नाम तो सुना ही है और ये भी जानते हैं कि फिल्म डायरेक्शन के साथ साथ वो एक महान साहित्यकार भी थे। उनका साहित्य आज भी बंगला में हर हफ्ते बेस्ट सेलर में आता है। तो वो जब राइटर बना, वो ऑलरेडी एक पब्लिक फिगर बन चुका था, उसको बहुत सुविधा हुआ राइटर बनने में, क्योंकि ही वॉज ऑलरेडी ए ब्रांड। तो जब एक अरुण सूरी जब एक किताब लिखता है, उसको जितना सहारा मिलता है, विनोद घोषाल जब कुछ लिखेगा तो उसमें सारा इतना जल्दी नहीं मिलेगा। हाँ, तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि दो हिस्सा होता है। हाँ, यही। अच्छा, अब हम इसका ज़रा रुख बदलते हैं, ज़रा कम्प्लेक्शन, ज़रा फ्लेवर बदलते हैं इस बात का, और हम यहाँ चार बैठे हुए सभी लोगों की थोड़ी थोड़ी टुकड़े सुनेंगे उनकी अपनी ज़बान में। निसार, आपसे शुरू करते हैं। निसार, आप आराम से सुनाइए, कश्मीरी में एक आध सुनाइए और तर्जुमा है तो तर्जुमा सुनाइए। बिल्कुल। और इसकी फिक्र मत कीजिए कि समझ में आ रहा है कि नहीं, क्योंकि लफ्जों का एक अपना जादू होता है। बिल्कुल। ये कविता है, शीर्षक है इसका समंदर, कश्मीरी में भी समंदर, समंदर। बिश्वन किस क्या पता, कथ बेपता, कोह दामनस तल डाप त्रवित, बेखबर ओसुस, खबर कित किन अचानक जीर लज मीनिस वजूदस, मज निंद्र जन बेदार सब्दुस, बनित अख आब जोई, जगतस अंदर त्रोवुम कदम याशा, गंडित रखते सफर पद्रास, कम ताम बेपता सन रुक हवस हेत, मे सफरिक प्रत लकट बड़ मुश्किलन दिसनम हेमत, बेवाय पकनच जोश दुतनम आर सब्दुम, पलन हुन सीन चीरित, यल में कोड पाई चाइन रोजन जाय हुन, बस्त मी सातन बसब्दुस हंगत मंग दरिया,
پکان چھس تن مسلسل پوز مے ما چھم کانہ تہ اندازے ذکر سمکو رلو کر کر کرو وصلک جشن یکجا خبر ہیکوا کرت زاں خبر ہیکوا کرت زاں سخت تماشم پوز مے سیتی یت خبر چھم ژے سمکھت نئے مے جوئی نئے آر نئے دریاو روزن چھم مے سپدن زم چھ چینس سین کس بے وونت سینرس مز تراون چھم حیا بے آر یی کرکھا ژٕ کرکھا یی زمینس آسنس پنس وجودس منز شرپروت پناہ کرہم تو پانس بے ہنا بجرک تھزر بخشک سمندر یی ژٕ کرکھا. تو اب میں پڑھنا چاہوں گا اس کا ترجمہ سنائیں. ایک اور نظم اس کے بعد ترجمہ. آرزو اس کا نام ہے, آرزو جیسے ہوتے. اکھ وانسا گزرت شاید اچانک بے ووت ہا ہا کار ژوپر بے زند گو اکہ پھر جل ادبو نو شکل تو نو انمان وگو تس ناو بدل پراو بدل سہ پھیران گامن سرین مز اخ مدہوشی ہنز نئی وایان اس بوزان سوئی پت پت لاران سہ بدلی برم دت برمراوان مدہوش خیالن تمبلاوان سہ کوچ گلن پٹھ وہرت زال اس نظر گسان تس ننگلاوان موسوم بہارن لوٹ کران گامن تو شہارن لوٹ کران ہے میانہ خدایا بوزکنا بے اکہ پھر یوکن سوزکنا الغبن کانسا کشپ رشا اس کھندی کھادن یارس بے وولے مت دریا خوش گسن گل سنہر بے رش وار پھلن نابود گسن گوس جل ادبھاؤ. یہ جو ابھی نظم میں نے پڑھی یہ ایکچولی ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں ماڈرن جو آج کل ہو رہا اس کا ورن ہے. آفٹر این ایج اس کا ٹرانسلیشن ہے. آفٹر این ایج پر ہیپس اٹ از اپ ہل آل اراؤنڈ دا جل ادبھوا ہیز ایمرجڈ یٹ اگین ان ڈفرنٹ فارم ان ڈسگائز اینڈ ہی ہیز اے نیو نیم a new attire. He roams in villages and towns, plays a flute that mesmerizes. Anyone who listens follows him. He strangely entices, attracts to fascinating ideas. He has laid his net on the street corners. Whosoever is visible is consumed. He robs innocent springs, loots villages and stays. Oh God, listen please. Send once more to this land someone like the Kashyapa, one who can make a breach yet again at Khadanyar. The turbulent rivers would drain out. The land of sands would blossom with flowers golden. The Jal Udbhava should despair. Thank you. গল্পটার নাম হচ্ছে শিরি. পহলে দু লাইন বাংলা মে বোল দেতা হু আপনা মাতৃভাষা মে ফির হিন্দি মে বোলতা হ্যায় এক সুঝাব থা. হ্যাঁ বলিয়ে. গালিব আপনে কমরবন্দ মে গাঁঠ লাগা দিয়া করতে থে অর দুসরে দিন জব উসকো খোলতে থে তো উনে পুরে কি পুরি গজল ইয়াদ আ জাতি থি. আপ ভি কবি ট্রাই কিজিয়ে. কোশিশ করকে দেখতা হ্যায় লোকটা রোজ অফিস থেকে ফ্ল্যাটের সামনে শিরির সামনে দাঁড়ায়. তারপর ওপর দিকে তাকায়, সিঁড়ি ধাপে ধাপে ওপর দিকে উঠে গেছে. হিন্দি মে বলনে কি কোশিশ কর রায়. স্টোরি কা নাম হ্যায় সিঁড়ি. সিঁড়ি বলতা তো হ্যাঁ পারফর্ম কা বাত. ও আদমি হর রোজ রাত 10:30 বাজে আপনে ফ্ল্যাট কা সিঁড়ি কে সামনে আকে খড়া হতা হ্যায়. ফির উপর দেখতা হ্যায় সিঁড়ি উপর চড়া গিয়া सामने झुक के वो धीरे धीरे रेलिंग को पकड़ के उठने लगता है. जितना ऊपर उठता है उसका थकान और भी बढ़ जाता है. जब अल्टीमेटली अपने फ्लैट के सामने पहुंचता है ऐसा लगता है कि वो बैठ जाए, इतना थकान. बार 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 वो कॉलिंग बेल दबाता है लेकिन हर दिन की तरह आज भी कोई दरवाज़ा एक चांस में खुलता नहीं. फिर वो जब बैठ जाता है तब आके कोई अंदर से दरवाज़ा खुलता है, उसका जो साथी
वो अंदर घुसता है और घुसने के बाद उसका नाक में एक बू आता है, उसका जो क्या बोलता है उसका बेडरूम का, उसका तकिया, उसका नींद का, ये सब का बू उसके सामने आता है, घ्राण उसका आता है। तो वो धीरे धीरे चला जाता है अपने बेडरूम के सामने, जाके चौंक जाता है, ये कहा घर, घर कहाँ है? घर के बदले में पूरा घर में भरा है एक समुंदर, एक नील आकाश, आकाश में पंछी उड़ रहा है। इतना सुंदर एक दृश्य देख के उनको और ज़्यादा थकान बढ़ जाता है, ऐसा लगता है कि वो अभी फेंट हो जाएगा। फिर उसका साथी सामने आता है और उसको बोलता है, क्या बात, तुम घर के पर्दे के सामने खड़े हो? ये बोल के वो पर्दा हटा देता है और तब वो थका हुआ आदमी देखता है कि हाँ, वही तो मेरा बिस्तर, वही तो मेरा नींद, वही तो मेरा सपना। वो धीरे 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 घर के अंदर घुस जाता है और वो साथी जस्ट सोचता है, आज सुबह ही तो ये पर्दा यही आदमी तो लगाया था, मतलब मतलब कि ये प्रोफेशनल हैजर्स एक आदमी को अपने आप से कैसे आइसोलेट कर देता है। सुबह वो आदमी ये पर्दे को लगाया था तब वो फ्रेश था नींद से उठकर, रात को जब सारा दिन मतलब अपना खून देकर वो जब घर में आता है तो उसका दिमाग में और कुछ नहीं रहता, बस जिंदगी का एक ही मकसद रहता जाता है कि थोड़ा नींद, बस और कुछ नहीं। बहुत अच्छे, नींद एक मेटाफर है जो मॉडर्न पोइट्स ने बहुत तरह से इस्तेमाल किया है और मेरे ख्याल से सब जबानों में किया है, और नींद अलग अलग लोगों के लिए अलग मायने रखती है। जैसा कि आपने कहा, एक कामकाजी आदमी के लिए कोई मायने रखती है, नींद का आना भी दुश्वारी है और नींद का ना आना भी दुश्वारी है, दोनों ही तरह से। गायत्री जी, आप अपना कुछ हमें पढ़ के सुनाइए इस समय। मैं एक पोएम पढ़ूंगी। ये पोएम एक औरत के बारे में है जिसको उड़ीसा में पुरी के पास मेरिन ड्राइव में बॉस से लेकर उसको गैंग रेप किया गया था सबके सामने, और वो औरत मीडिया को स्टेटमेंट दी। ये क्या रियल लाइफ इंसिडेंट था? ये स्टेटमेंट दी कि इस हादसे के बाद क्या मैं मर जाती, मैं मर नहीं सकी। वो ही स्टेटमेंट मुझे बहुत दुख दिया था और उसी के बाद वो ये पोएम में लिखी थी। पहले ओडिया में एक स्टांजा सुनाती हूँ और उसके बाद हिंदी में। मरी पारि नथिबा गोटे स्त्री लोक, गण धर्षण, जौतुक निर्यातना आउ गर्भपात भळी असरंती मृत्यु सह थरकु थर जुझी जुझी मरी पारि नथिबा गोटे स्त्री लोक, सहस्र सहस्र थर उठि छिड़ा हुए ता जख्मीपणर जुई भितरु, जोठी जळुथाए हुत हुत निया लज्जार अपमान, जहार व्याप्ति संचरी जाऊथाए सारा ब्रह्मांड को, ता भितरु उठि आसे से फुंगुला केश विपर्यस्त बेशवास, रर रर चाहणी रे दुनिया को एतिकी कहिबाकु जे मु बंचीचि। अभी मैं हिंदी में पढ़ती हूँ। मर्न सकी एक औरत, सामूहिक बलात्कार, दहेज, यातना और गर्भपात जैसी अनंत मृत्यु से लगातार जूझती मर न सकी एक औरत, हजार हजार बार उठ खड़ी हुई है अपनी जख्मीपन की चिता से, जहां जलती है धुधवाकर आग लज्जा की, अपमान की, जिसका दायरा फैल जाता है पूरे ब्रह्मांड में, उसमें से भी उठकर निकल आती है वह, खुले बाल, अस्त व्यस्त पहनावा, क्रोधित दृष्टि लिए दुनिया को सिर्फ इतना बताने की मैं जिंदा हूँ। उसकी देह के आईने में दिखती है लाखों औरतों की भयावह तकदीर, आँखों की पुतलियों में अनेक अमानवीय घटनाओं के दलीलें, एक एक लोमकूप में लोमहर्षक क्षणों के चेहरे, रक्त के प्रखरतम प्रभाव में प्रतिशोध की आग, जरायु में अन्याय, अपमान और अनादर का वीर्य, फिर भी बार बार दोहराती है वह जीवन के अंतिम सोपान पर खड़ी कि मैं जिंदा हूँ। समय की जुगाली में धूल मिल जाती है एक एक दुर्घटना और दाग, इतिहास में लिपिबद्ध हो जाती है एक एक नई लाज, अश्लील रोचक दृश्य,
प्रत्येक मरणशील स्वाभिमान के ललाट पर पथ चढ़ाई जाती है कीचड़ की, तब भी मर नहीं पाती एक औरत, बार बार योनि से हटाती है कपड़ा, इतिहास से छीलती है छाल, दुनिया को यह दिखाने के लिए कि कभी कोई नहीं कर पाया उसके जख्मों का आकलन, ना समय ना संसार। मर न सकी एक औरत, कभी कभी आधी रात में खटखटाती है मेरा किवाड़, कहती है कच्चे खून की गंध से तिल मिलाओ मत। एक स्लोगन लिखो, कच्चे खून की गंध से अधिक उत्कट अधिक गाढ़ा, वह स्लोगन जो सभी खिलते फूलों को अचानक बॉब में बदल सकता है। मेरी कांपती हथेली पर रख देती है वह एक अंगारा, कहती है फैल जाओ, झूठी मर्दांगी को जलाकर राख कर दो। मेरी पूरी उदास सांझ में बिखेर देती है महकते आत्मविश्वास की बेलासी सुगंध, कहती है अपने भाग्य की निर्णायक देवी है तू, एक संकल्प में बदल जा। मर न सके उस औरत का जख्म में अपनेपन से छूती हूँ, आलिंगन करती हूँ, झिझकते हुए अपने देह से कपड़े उतारती हूँ, मेरी भी पूरे बदन में है हूबहू वैसे ही जख्म, जिस पर जमने लगी है पपड़ी समय की, उससे कहती हूँ देख तेरी ही तरह नहीं मर पाई मैं भी, अनछुना कर दिया मैंने मौत का बुलाया। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अब समय हमारे पास कम से कम होता चला जा रहा है, मैं यतिंद्र से दरख्वास्त करती हूँ कि थोड़ा सा कुछ सुनाएं ताकि हम एक जायका लेके जाएं यहाँ से। मैं अपनी किताब बिस्मिल्ला खान साहब पर जो उनकी ऊपर किताब लिखी उसका एक छोटा सा अंश पढ़ रहा हूँ, एक उनके बचपन और जवानी के बीच का जो मामला है एक छोटा सा पीस है। वे अपनी जवानी के दिनों की याद करते हैं, अपने रियाज को कम, उन दिनों के अपने जुनून को अधिक याद करते हैं, अपने अब्बा जान और उस्ताद को कम, पक्का महाल की कुलसुम हलवाइन की कचौड़ी वाली दुकान और गीता बाली और सुलोचना को ज़्यादा याद करते हैं। कैसे सुलोचना उनकी पसंदीदा हीरोइन रही थी, बड़ी रहस्यमय मुस्कुराहट के साथ गालों पर चमक जाती हैं खां साहब की अनुभवी आँखें, और जल्दी ही खिस से हंस देने की ईश्वरी कृपा आज भी कायम है। एक बार उस्ताद विलायत खां ने कहा था, मैं आधा घंटा बजाकर जो वातावरण बनाता हूँ वो खां साहब जरा सा मुस्कुराकर धो देते हैं। इसी बाल सुलभ हंसी में कई यादें बंद हैं, वे जब उनका जिक्र करते हैं तब फिर उसी नैसर्गिक आनंद में आँखें चमक उठती हैं। अमीरुद्दीन तब सिर्फ 4 साल का रहा होगा, छुपकर नाना को शहनाई बजाते हुए सुनता था। नाना रियाज के बाद जब अपनी जगह से उठकर चले जाते तब जाकर ढेरों बड़ी छोटी शहनाइयों की भीड़ में से अपने नाना वाली शहनाई ढूंढता और एक एक शहनाई को फूंक कर खारिज करता जाता, सोचता लगता है मीठी वाली शहनाई नाना कहीं और रखते हैं। जब मामू अली बख्श खां जो उस्ताद भी थे शहनाई बजाते हुए सम पर आते तब धड़ से एक पत्थर जमीन पर मारता था। सम पर आने की तमीज़ उन्हें बचपन में ही आ गई थी, मगर बच्चे को ये नहीं मालूम था कि दाद वाह देकर की जाती है, सिर हिलाकर दी जाती है, पत्थर पटक कर नहीं। और बचपन के फिल्मों के बुखार के बारे में तो पूछना ही क्या, उस समय 3rd क्लास के लिए 6 पैसे का टिकट मिलता था। अमीरुद्दीन 2 पैसे मामू से, 2 पैसे मौसी से और 2 पैसे नानी से लेता था, फिर घंटों लाइन में लगकर टिकट हासिल करता था। जब कुछ अकल आई तो उसने इस टिकट को पहले भीड़ वाले दिन बेचना शुरू किया, ब्लैक करने से 12 पैसे मिल जाते थे, इससे फिल्म भी हो जाती थी और अगली फिल्म के लिए पैसे भी बच जाते थे। जैसे जैसे अमीरुद्दीन जवान होता गया सुलोचना के प्रति उसका शौक भी जवान होता गया। इधर सुलोचना की नई फिल्म सिनेमा हॉल में आई और उधर अमीरुद्दीन अपनी कमाई लेकर चला फिल्म देखने, जो बालाजी मंदिर पर रोज शहनाई बजाने से उसे मिलती थी। एक अठन्नी मेहनताना, उस पर यह शौक जबरदस्त कि सुलोचना की कोई नई फिल्म न छूटे और कुलसुम की देसी घी वाली मिठाई की दुकान, वहाँ की संगीतमय कचौड़ी। संगीतमय कचौड़ी इस तरह क्योंकि कुलसुम जब कलकलाते घी में कचौड़ी डालती थी तो उस समय छन्न से उठने वाली आवाज़ में उन्हें सारे आरोह अवरोह दिख जाते थे। राम जाने कितनों ने ऐसी कचौड़ी खाई होगी, मगर इतना तय है कि अपने खां साहब रियाजी और स्वादी दोनों रहे हैं, और इस बात में कोई शक नहीं कि नाना की मीठी वाली शहनाई उनके हाथ लग चुकी है। धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत खूब। अब हमारा वक्त लगभग ख़त्म हो गया है, तो मैं भी इस बात को यहीं ख़त्म करती हूँ इस उम्मीद के साथ कि ये चारों लिखने वाले अच्छे लेखक बनेंगे, अच्छे परफॉर्मर बने तो अच्छी बात है, लेकिन और से और बेहतर लेखक बने और उनका ज़ोर कलम और ज़्यादा। Thank you so much. I would request the panelists to please sign the PLF board. Those who wish to get their books signed, please proceed to the book signing area. It's right behind the management, help desk. Sorry. Also, since this edition of BLF is dedicated to the memory of the late Dr. V.R. Anantamurthy, do visit the photo exhibition on him in the cafeteria. Thank you. Have a good day.